हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए सूखी खांसी के लिए सबसे अच्छा और प्रचलित सिरप लेके आए हैं जिसका नाम है ग्रिलिंटस सिरप। ग्रिलिंटस सिरप में कंपोजिशन डेक्सोमेथासोन 10 mg और फिनाइलिफ्रीन 5 mg और क्लोराफेनामाइन 2 mg है। इस सिरप का प्रयोग आप खाना खा के 2 चम्मच सुबह 2 चम्मच शाम को प्रयोग करना है। बच्चों को उम्र के हिसाब से इस सिरप का प्रयोग करना है। यह सिरप आप आमतौर पर किसी भी मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।